चेक करें। हाँ, वो खीरे को शुरू हुआ हुआ है। ये आ गए दोनों। मिट्टू हाथ पे थे, वो उड़ के चला गया। ये आगे चिल्ली और टमाटर के पास। एक छोड़ देता है, दूसरा शुरू हो जाता है, दूसरा छोड़ देता है, फिर दूसरा शुरू हो जाता है ना मिट्टू? ये वीडियो बनवा रहा है।